बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं होम रेमेडी बता रही हूँ। जिसको भी ज़्यादा खांसी है उनके लिए ऐसा 2 अदरक को हम तवे पे फ्राई कर लेंगे अच्छे से। इससे जिसको भी ज़्यादा खांसी है, रात में नहीं सो सक रहे खांसी की वजह से, उनके लिए बहुत ही असरदार है ये रेमेडी। तवे पे ऐसा भून के थोड़ी देर हम इसे चबा के इसका पानी निगलते गए तो इससे जल्दी खांसी कम हो जाती। कफ, कोल्ड कफ सब जल्दी कम हो जाती इससे। ऐसा भून लेंगे हम तवे पे। कच्चा भी खा सकते हैं, लेकिन कच्चा खाने से उतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। ऐसा आप लोग ऐसा तवे पे भून के खाने से बहुत ही असर करता है इससे। अब हम इसमें नमक लगाएंगे।